देखो ये किसान का वीडियो है, वायरल कर दो। ऐसी हरियाली शहर वालों ने पहले कभी नहीं देखी होगी। ठीक है, अगर आपको ये हरियाली अच्छी लग रही है तो वीडियो को वायरल करिए और वीडियो को जल्द से लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, और इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए कितनी अच्छी हरियाली है, किसान का वीडियो है, फॉलो ज़रूर करिए और वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा एक दूसरे को, अपने दोस्तों को। अगर आप शहर में रह रहे होंगे तो आपको ऐसी हरियाली देखने को नहीं मिल रही होगी। ठीक है, ये गांव का ही नज़ारा है जो आप अलग देख सकते हैं। ये गेहूं की फसल है। आप वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।